أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجھے امید ہے آپ سب خیر وعافیت ہوں گے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو خوب نیکیوں میں بھلائیوں میں بھاگنے والا بنا دے اس مہینے میں. اللہم آمین. اخلاص پہ بات کریں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی اللہ عزوجل کی خوشنودی کی خاطر حاصل کیا جانے والا علم محض کسی دنیاوی ساز و سامان کے حصول کے لیے سیکھے، وہ قیامت کے روز جنت کی خوشبو تک نہ پا سکے گا. اللہ اکبر. جابر رضی اللہ عنہ سے مرفوع روایت ہے، اس مقصد سے علم نہ حاصل کرو کہ اس کے ذریعے سے تم علماء کا فخر کرو، نہ اس لیے کہ اس کے ذریعے سے کم علموں سے بحث و مباحثہ کرو، اور نہ اس لیے کہ اس کے ذریعے سے مجلسوں کا انتخاب کرو. جس نے ایسا کیا اس کے لیے جہنم ہے. اللہم اجرنا من النار. اللہ ہماری نیت کو اپنے لیے خالص کر لے. یہ جو ہم پڑھا رہے سیکھنے سے کارز کے پیچھے محض کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشنودی، اس کی رضا، اس سے جزا، اس کا دیدار. اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعلہ لوجہک خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. بلکہ اسلام پر بات کر رہے تھے، اور یاد رکھیے، ایک دفعہ جب دل کے اصلاح ہو جاتی ہے تو الحمدللہ. آپ سب جانتے ہیں کہ جو چیز دل کے اندر آتی ہے وہ ہدایت ہے. یعنی جب آپ کا دل کی اصلاح ہوتی ہے تو آپ آسانی سے کتاب و سنت کے علم کو اپنے اندر لینے کے قابل ہو جاتے ہیں، آپ کا دل ہدایت کے لیے کھل جاتا ہے. تو آج میں اور آپ انشاءاللہ ان اسباب پر غور و فکر کریں گے، ان اسباب کا مشاہدہ کریں گے کہ جو لوگوں کو ہدایت کے راستے سے روکتا ہے، یعنی وہ راستے انسان کو صراط مستقیم پر چلنے نہیں دیتے. ہم ہدایت مانگنے کے باوجود راہ ہدایت نہیں پاتے. تو انشاءاللہ ان اسباب کو دیکھیں گے، اور ساتھ ساتھ دلوں پر کام کر چکے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ. تو آپ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو ضرور ہدایت دے گا. آج پہلا سبب جو دیکھیں گے ہدایت سے محرومی کا، وہ کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ کفر کرنا. کیونکہ ہدایت دینا کس کا کام ہے؟ اللہ کا کام ہے، اور ہدایت اسی کے اختیار میں ہوتی ہے، اور اللہ ہدایت دیتا بھی اسی بندے کو ہے جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے. تو یہ بھی انشاءاللہ جب بار بار رابطے سے ہم نے دیکھا تھا نا دل کے اسلام میں، کہ اللہ سے کثرت سے دعا کرنا، رجوع کرنا، اللہ کی طرف انعام کرنا، تو رجوع جو کرتا ہے نا تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دیتا ہے. اب جو بندہ اللہ کا ہی انکار کرے یا اللہ کی بات نہ مانے، اسے بھلا کیسے ہدایت نصیب ہو سکتی ہے؟ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا، ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین، بے شک اللہ تعالیٰ کافر لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. اور ایک اور جگہ فرمایا، واللہ لا یهدی القوم الکافرین، اور اللہ تعالیٰ کافر لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. تو کیا بات سمجھ آئی؟ کہ میں اور آپ اس وقت اپنے اندر ہدایت کو لے کر دل کے اصلاح کر سکتے ہیں، یعنی دل کے اصلاح ہونے کے بعد ہدایت اندر جا سکتی ہے، جب میں اور آپ کیا کریں؟ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. انشاءاللہ جب اللہ کی طرف رجوع کریں گے، امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے سینے کو، آپ کے شرح، یعنی آپ کا
खोल देगा सीना इस्लाम के लिए, दीन के लिए, हिदायत के लिए। अल्लाह सुबहाना व ताला मेरे और आपके दिल को इस हिदायत के लिए खोल दे। अल्लाहुम्मा आमीन। इंशाल्लाह हम मूव ऑन हो जाएंगे। हम जिसके हवाले से बात कर रहे थे कि हमने देखा दो चीजें हैं, एक है जबलत और दूसरी है फितरत। यहाँ देखिए ईमान अमन देता, ये चाहता है कि इंसान के दोनों पहलू फितरत और जबलत के दरमियान एक पीसफुल को एग्जिस्टेंस हो, यानी एक मुताबकत हो, दोनों के हकूक और जरूरियात पूरी होती रहे। इससे इंसान के कुल वजूद में अमन रहता है। जब अंदर अमन आ जाता है तो फिर बाहर भी पुरअमन फिजा कायम हो जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह फिर इंसान पुरअमन बनता है। ईमान वाला होता है, मोमिन होता है, तो खुद भी अमन से होता है और दूसरों के लिए भी बाइस अमन होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस देखें कि अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। मुसलमान तो वो है जिसकी जबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। ये है इस्लाम, ये है सलामती। जब इंसान के अंदर सच्चा अखलाक होता है तो वो सच्चा मुसलमान और सच्चा मोमिन होता है, खुद भी अमन से जिंदगी बसर करता है और दूसरों को भी अमन से रहने देता है। इसके अंदर कोई एहसासी महरूमी नहीं होती, गैर फितरी पाबंदियों से आजाद होता है, इसके सारे फितरी तकाजे अच्छी तरह से पूरे हो रहे होते हैं। लिहाजा जब इनमें तवाजन बैलेंस कायम होता है तो फिर आपका बेहतरीन उसने अखलाक और आपका जो आपके अंदर अमन है वो उभर के सामने आता है। शैतान चूंकि इंसान का आपको पता है कि असली दुश्मन है हमेशा से, और इसका चैलेंज है कि मैं इनमें बिगाड़ पैदा करूंगा, चुनाचा वो हमें लास्ट में बिगाड़ पैदा करने की कोशिश करेगा। जब फितरत या जिदलत बिगड़ती है तो याद रखिए फसाद पैदा हो जाता है, ईमान और इस्लाम रुखसत हो जाता है, कुफर आ जाता है और फिस्क आ जाता है। इसीलिए देखिए सूरह निसा की आयत नंबर 119 में शैतान का ये दावा नकल हुआ कि उसने क्या कहा था, वला उदिल्लन्नहुम वला उमन्नियन्नहुम वला आमुरन्नहुम फला युबत्तिकुन आज़ान अलअन्आम वला आमुरन्नहुम फला युगय्यिरुन खल्क़ल्लाह। मैं लास्ट में उनको बहकाऊंगा, मैं जरूर उनकी आंसुओं में उलझाऊंगा और मैं जरूर उनको हुक्म दूंगा तो ये मेरे हुक्म से चौपाओं के कानों कान काटेंगे, और मैं जरूर उनको हुक्म दूंगा तो वो अल्लाह की बनाई हुई तकलीफ में तब्दीली करेंगे। याद रखिये फितरत और जबलत दोनों अल्लाह ने बनाई। शैतान क्या चाहता है, इनको बिगाड़ दे, लेकिन वो बिगाड़ का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करता। क्यों? क्योंकि बज़ाहिर हमारा बड़ा खैरख्वाह बनता है, बस ये कहता है कि फितरत के तकाजे पूरे करो, जबलत को दबा दो। या क्या कहेगा, सिर्फ जबलत पर फोकस रखो, फितरत को रहने दो। फितरत में शुभात के जरिए बिगाड़ पैदा करता है। जो बुनियादी फितरी चीजें हैं ना, जैसे तौहीन, अल्लाह की फरमाबरदारी, अकाउंटेबिलिटी, खुद एहतसाबी, हया, ये एहसास कि दुनिया मेरा वतन नहीं, इन चीजों में ऐसे शुभात पैदा करता है, कहता है हया की तुम्हें क्या जरूरत है, अल्लाह वो है ना, अल्लाह वो है भी कहे नहीं, यानी ऐसे ऐसे ख्याल डालता है कि अल्लाह वो है भी कहे नहीं, बिना वजह भी तुम अल्लाह की इबादत करो, तुम्हें अल्लाह की क्या जरूरत है। फितरी तालीमात में वसवसों के जरिए शुभात पैदा करता है। इसीलिए क्या कुरान हमें दीन फितरत सिखाता है, इसीलिए कुरान का आगाज देखिए, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी। अलिफ लाम मीम ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं, पहले ही शक की नफी कर दी कि तुम तो फितरत सवारने उठ रहे हो, शक से निजात पहले पालो। अगर शक से निजात नहीं पाओगे तो फितरत के तकाजों को फुलफिल नहीं कर सकोगे, उनकी तस्कीन नहीं हो सकेगी, तुम अपनी फितरत को पहचान नहीं पाओगे। तो शक से निजात पाना जरूरी है। शक डालना शैतान का बहुत खतरनाक हथियार है, और जबिल्लत में ख्वाहिशात और शहवात के जरिए से बिगाड़ पैदा करता है, बुराइयों पर उभारता है। शरीयत में जबिल्लत की जायज ख्वाहिशात को पूरा करने की गुंजाइश मौजूद है, मैं और आप जानते हैं, लेकिन शैतान उन्हें ख्वाहिशात में फूंके मारता है और उनको इतना बढ़ा देता है कि फिर इंसान शरीयत के दायरे से बाहर निकल जाएंगे अपने खुलासे कुरान की तरफ। आज इंशाल्लाह पहले इससे पहले उसकी तिलावत को देखते हैं।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم جس کو دیکھیں گے خلاصہ قرآن کی شکل میں انشاءاللہ اس میں تین سورتیں ہیں سورہ الفرقان سورہ الشورہ سورہ النمل سورہ الفرقان مکی دور کے درمیانی حصے میں نازل ہوئی اس میں مشرکین مکہ کی طرف سے قرآن مجید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جو بھی اعتراضات کیے جا رہے تھے ان کا بھی ذکر لے کائنات میں یعنی آفاقی جو نشانیاں ہیں اور انسان کے اپنے نفسوں کے اندر جو دلائل ہیں اس کے ساتھ ان کا رد کیا گیا ہے اور ان کے ذہنوں میں پیدا ہونے والے سوالات کے جوابات بھی دیے گئے اور اس میں خاص کر عباد الرحمن کی صفات ہیں اور نو مسلم صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی تربیت بھی کی گئی ہے اب اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا ذکر ہے اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی برکات کا بار بار تذکرہ کیا گیا اور تبارک کے لفظ اللہ تعالیٰ کے تعارف پیش کیا گیا ہے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا بہت برکت والا ہے وہ جس نے اپنے بندے پر فیصلہ کرنے والی کتاب اتاری تاکہ وہ جہانوں کے لیے ڈرانے والا ہو پھر یہ بھی بتایا تبارک الذی ان شاء جعل لک خیرا من ذلک جنات تجری من تحتها الانہار ویجعل لک قصورا بہت برکت والا ہے کہ وہ اگر چاہے تو تیرے لیے اس سے بھی بہتر بنا دے ایسے باغات جن کے نیچے سے نہریں چلتی ہیں اور تیرے لیے کئی محل بنا دے تو برکت کا سورس کون ہے برکت کی ذات کون سی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ میں اور آپ بھی برکت لینا چاہتے ہیں نا تو اللہ کی معرفت کو جانے اس کو پہچانے اس کی عظمت کو جانے اور اس قرآن کے ذریعے قرآن سنت کے بغیر میں اور آپ رب کی معرفت کو حاصل ہی نہیں کر سکتے تو اسی لیے قرآن کی دلائل بھی دے دی گئے اور آفاق کی نشانیوں پر بھی غور کریں گے اور اپنے رب کی بڑائی کو محسوس کرتے ہوئے جتنا زیادہ رب کو جانیں گے اتنا زیادہ آپ کے اندر انشاءاللہ آپ اس برکت کے مفہوم کو سمجھیں گے تو ہم میں سے جو بھی برکت لینا چاہتا ہے وہ اپنا تعلق اپنے رب سے جوڑ دے اب آگے مشرکین کے خود ساختہ معبودوں کی بے بسی کا نقشہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو وہ بہت ہی بابرکت ہستی ہے اس کے مقابلے میں جنہیں یہ لوگ پوچھتے ہیں وہ کسی چیز کے نہ خالق ہیں نہ مالک الذی لہ ملک السماوات والارض ولم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک وخلق کل شیء فقدرہ تقدیرا وہ ذات کی اسی کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہی ہے اور اس نے نہ کوئی اولاد بنائی اور نہ کبھی بادشاہی میں کوئی اس کا شریک رہا اور اس نے ہر چیز کو پیدا کیا پھر اس کا اندازہ مقرر کیا پورا اندازہ اور انہوں نے اس کے سوا کئی اور معبود بنا لیے جو کوئی چیز پیدا نہیں کرتے اور وہ خود پیدا کیے جاتے ہیں سبحان اللہ اور اپنے لیے نہ کسی نقصان کے مالک ہیں اور نہ نفع کے اور نہ کسی موت کے مالک ہیں نہ زندگی کے اور نہ اٹھائے جانے کے کیسے رد کیا جا رہا ہے نا کہ کیسے مشرکین مکہ کو ساختہ معبودوں کو اپنا الہ مان کے انہیں کو پوچھتے جو کہ خود جیسے گاجر پیدا نہیں کیے جاتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو شرک سے برات اختیار کرنے والا بنا دے اب کافر کہتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن خود گھڑ لیا اور کچھ لوگ کہتے یہ پہلے لوگوں کی کہانیاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں سے حاصل کر لی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کا جواب دیتے فرمایا وقال الذین کفروا ان ہذا الا
क्या कहा? और उन लोगों ने कहा जिन्होंने कुफर किया, ये नहीं है मगर एक झूठ जो उसने घर लिया और कुछ दूसरे लोगों ने इस पर इसकी मदद की। सो बिला शुबा वो एक जुल्म और झूठ पर उतर आए और उन्होंने कहा ये पहले लोगों की कहानी है जो इसने लिखवा ली है, तो वो पहले और पिछले पहर इस पर पढ़ी जाती तो कहे उसे उस जात ने नाजिल किया जो आसमान और जमीन में सब पोशीदा बातों को जानता है, बेशक वो हमेशा से बेहद बख्शने वाला नहायत रहम वाला है। यानी कुरान मजीद में जिस कदर इलम और गहरी मालूम है ये मुमकिन ही नहीं कोई इंसान ऐसा कलाम बना सके। इसमें कायनात के उन राजों से पर्दा उठाया गया है, किसी इंसान के लिए उन राजों तक पहुंचना मुमकिन ही नहीं है। सुभान अल्लाह। तो असल बात है कि मैं और आप जब तक इस कुरान को नहीं जानेंगे, इस कलाम को नहीं जानेंगे, अपने खालिक को कैसे जान सकते। इसी वजह से देखें ना, इसी तरह के इतराज करते हैं कुरान के बारे में, ये तो बस जादू है, ये तो बस कहानियां हैं। तो असल बात है कि जब तक मेरा और आपका ताल्लुक इस कुरान से नहीं जुड़ेगा, मैं और आप अपने इल्म में जिसे कदर रसूख पैदा ही नहीं कर सकते। अब आगे से रसूल के बशर होने का वही जैसे इंसान होने का मसला होता है। मुशरिकीन मक्का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल नहीं मानते थे और इस हवाले से इनके जहन में तीन बातें थी। अल्लाह ताला ने इन तीनों बातों का तज़किरा करके हर एक का जवाब दिया। वकालु माली हाज़र रसूल याकुलु ताआम वा यमशी फिल अस्वाक, और उन्होंने कहा इस रसूल को क्या है कि खाना खाता है, बाजारों में चलता फिरता, उसकी तरफ कोई फरिश्ता क्यों ना उतारा गया और इसके साथ डराने वाला होता, या उसका कोई खजाना उतारा जाता या उसका कोई बाग होता जिससे वो खाया करता। और जालिमों ने कहा तुम तो बस ऐसे आदमी की पैरवी कर रहे हो जिस पर जादू किया हुआ है। देखिए पहला एतराज, ये रसूल आम इंसानों की तरह खाता पीता क्यों है, लिहाजा एक आम इंसान अल्लाह का नुमाइंदा कैसे हो सकता है। ये आम इंसानों की तरह खा रहा है तो फिर ये अल्लाह का नुमाइंदा कैसे। दूसरा एतराज, इसके साथ अल्लाह के फरिश्ते नाजिल क्यों नहीं होते। और तीसरा, अगर ये अल्लाह का नुमाइंदा है, बस अल्लाह का नबी है, तो फिर इसके पास मालो दौलत तो दुनियावी ऐशो इशरत का सामान और वाफिर मकदार में होना चाहिए था, क्यों नहीं है, जबकि ये तो हमसे भी गरीब है, लिहाजा ये अल्लाह का रसूल नहीं हो सकता। सुभान अल्लाह। इंसान दुनिया के ऐशो इशरत, दुनिया के मालो दौलत को एक मियार बनाता है, अल्लाह अकबर, अल्लाह क्या ये मियार नहीं है, ये कसौटी नहीं है, ये क्राइटेरिया नहीं है कि किसी को दुनिया में मालो दौलत ऐशो इशरत मिल जाए, वाफिर मकदार में हर चीज की फरावानी हो जाए, तो जरूरी नहीं है कि अल्लाह भी राजी है। अल्लाह ताला तो उससे राजी होता है जो अल्लाह के हुक्मों पर चलता है, इसीलिए तो कहते हैं कि जब तो ये तो हमसे भी गरीब है। लिहाजा ये अल्लाह का रसूल है, इसका जवाब देते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया उन्जुर कैफ दरबू लकल अम्साल फदल्लू फदल्लू फला यस्तगीऊन सबीला। देखो उन्होंने तेरे लिए कैसे मिसालें बयान की, सौ गुमराह हो गए, बस वो कोई रास्ता नहीं पा सकते, बहुत बाबर करते वो, अगर चाहे तो तेरे लिए इससे भी बेहतर बना दे ऐसे बागात जिनके नीचे से नहरें चलती हैं, तेरे लिए कई महल महल बना दे, कई महल बना दे। बल्कि उन्होंने कयामत को जुटला दिया और हमने उसके लिए जो कयामत को जुटला एक भड़कती हुई आग तैयार कर रखी है। अब दूसरे जो दूसरा एतराज था उसका जवाब देते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं उमा अरसलना क़बलक मिनल मुरसलीन, और हमने तुझसे पहले कोई रसूल नहीं भेजे मगर बिलाशुबा वो यकीनन खाना खाते थे, बाजारों में चलते फिरते थे, और हमने तुम्हारे पास खुबास के लिए एक आजमाइश बनाया, क्या तुम सब्र करोगे, और तेरा रब हमेशा से सब कुछ देखने वाला है। अब तीसरे इतराज का जवाब देते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया वो قال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكة, और उन लोगों ने कहा जो हमारी मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते हम पर फरिश्ते क्यों नहीं उतारे गए, या हम अपने रब को देखते, बिलाशुबा यकीनन वो अपने दिलों में बहुत बड़े बन गए और उन्होंने सरकशी इख्तियार की, बहुत बड़ी सरकशी, जिस दिन वो फरिश्तों को देखेंगे उस दिन मुजरिमों के लिए खुशी की कोई खबर ना होगी और कहेंगे काश हमारी और उनके दरमियान एक मजबूत आड़ हो। वो यकूलून हिजरम महजूरा। असल बात है आज दुनिया में इंसान कितनी सरकशी करता है, कितने रसूलों को चटलाता है और एक दाए दीन के खिलाफ भी क्या क्या चालें चलता है, अपने आप को सरकशी में बहुत बड़ा मानता है। तो कल जब फरिश्तों को देखेंगे तो इनकी तो बस इन मुजरिमों के लिए खुशी की कोई खबर ही नहीं होगी और काश हमारे और उनके दरमियान एक मजबूत आड़ होती। लेकिन बात यह कि उस दिन तो बहुत लेट हो चुका होगा, इसीलिए अल्लाह ताला कयामत के रोज मुशरिकीन के माबूद को जब हाजिर किया जाएगा तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं फयाकुलू अअंतुम अदललतुम इबादी,
कहा जाएगा, और जिस दिन वो उन्हें और जिनको वो अल्लाह के सिवा पूछते थे इकट्ठा करेगा, फिर कहेगा क्या तुमने मेरे इन बंदों को गुमराह किया, या वो खुद रास्ते से भटक गए थे। वो कहेंगे तू पाक है हमारे लायक, ना तक हम तेरे सिवा किसी भी फिरा किसी तरह के दोस्त बनाते, और लेकिन तूने तूने उन्हें और उनके बाप दादा को सम्मान दिया यहाँ तक कि वो तेरी याद को भूल गए। ये जो बहुत मालो दौलत की कसरत है ना, बहुत दुनिया की फरावानी की, अक्सर इंसान को अल्लाह की याद से गाफिल कर देती है, अल्लाह ताला की को बुला देती है। और वो हलाक होने वाले लोग थे, लोगों गौर कर तुम्हें गौर कर करो तुम्हारे बनाए हुए माबूदों ने तो तुम्हें इस बात में जुटला दिया कि तुम कहते हो पस इस अजाब को तुमने तुम ना किसी तरह हटाने की ताकत रखते हो ना किसी की मदद, और तुम में से जो जुल्म करेगा हम उसे बहुत बड़ा अजाब चखाएंगे। आज अगर लोग नहीं अपने जिसे कहा जाए, आज जो सबसे बड़ा शर्त है लोगों से डरना, लोगों की वजह से झूठ बोलना, उन्हीं को उनको खुश करने के चक्कर में हक को बुला देना, तो याद रखिए कल कोई किसी अंदाज से आपकी मदद नहीं करेगा। एक दूसरे से जिसे ताजा भागेंगे, इसीलिए कयामत के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ ना देने वाले कल कितना अफसोस करेंगे। आज तकबर से अल्लाह के नबी की मुखालफत करने वाले कल कयामत के रोज अल्लाह के नबी का साथ ना देने पर अपने हाथ काट रहे होंगे। और जिस दिन आसमान बादल के साथ भर जाएगा और फरिश्ते उतारे जाएंगे लगातार उतारे जाना, उस दिन हकीकी बादशाह रहमान की होगी और काफिरों पर वो बहुत मुश्किल दिन होगा। और जिस दिन जालिम अपने दोनों हाथ दांतों से काटेगा, कहेगा ऐ काश मैं रसूल के साथ कुछ रास्ता इख्तियार करता, हाय मेरी बर्बादी, काश कि मैं फना को दिली दोस्त ना बनाता, बेशक उसने तो मुझे नसीहत से गुमराह कर दिया इसके बाद कि मेरे पास आई। और शैतान हमेशा इंसान को छोड़ जाने वाला है। देखिए कितने प्यार करता है एकांश, अल्लाह तेरे में और आप अपने दोस्ती के मियाँ को आज दुनिया में चेक कर लें, ताकि कल कि मैं ये और आप में से कोई ये ना देख, काश मैं फलां को दिली दोस्त ना बनाता हूँ, उसने तो मुझे नसीहत से गुमराह कर दिया। हज़रत काब बिन उजला रदी अल्लाह अन्हु कहते कि अल्लाह के नबी ने फरमाया मैं तुम्हें जन्नत में जाने वाले मर्दों के बारे में ना बताऊँ, सुनो नबी जन्नती है, शहीद जन्नती है, सिद्दीक जन्नती है, पैदा होते ही फौत होने वाला बच्चा जन्नती है, और दूर दराज से अपने भाई को महज अल्लाह की रजा के लिए मिलने वाला जन्नती है। क्या मैं तुम्हें जन्नत में जाने वाली औरतों के बारे में ना बताऊं, अपने शोहर से मोहब्बत करने वाली, ज्यादा बच्चों को जन्म देने की तकलीफ उठाने वाली, और वो एक औरत के जिसका शोहर उस पर जुल्म करे तो कहे मेरा हाथ तेरे हाथ में है, मैं उस वक्त तक नहीं सुनूंगी जब तक तू राजी ना हो जाए। अल्लाह अकबर, दुआ करें कि मैं और आप ऐसे काम करें कि वाकई हमारे दोस्त हमारे साथी हमें जन्नत में ले जाने वाले बन जाए। अल्लाह ताला हमें इस नसीहत से फायदा लेकर जन्नत वाले काम करने की तौफीक दे दे, और शैतान नुमा इंसानों की दोस्ती से हमें निजात दे दे। अल्लाहुम्मा यस्सिरली जली सन सालिहा। कयामत के दिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ लोगों के खिलाफ गवाही देंगे। हमारे यहाँ तो एक मशहूर है ना कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत बल्कि पूरी इंसानियत की सिफारिश फरमाएंगे, ये बिल्कुल बरहक है, लेकिन इसके साथ साथ रसूल अल्लाह कुछ लोगों के खिलाफ भी गवाह बनकर खड़े होंगे। अगर उम्मत के हक में सिफारिश करेंगे और आपकी सिफारिश कबूल करके उम्मत की एक बड़ी अक्सरियत को बख्श दिया जाएगा, इन लोगों के बदमकती का अंदाजा लगाएं जिनके खिलाफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश कर रहे होंगे, जिनके खिलाफ जिनके हक में वो कौन रसूल या रब इन कौम इत्तखज़ु हाज़ल कुरआन महजूरा, और रसूल कहेगा ऐ मेरे रब बेशक मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़ा हुआ बना रखा था, आज मैं और आप कुरान को छोड़ देंगे तो क्या होगा। तो बात है कि कल अल्लाह के नबी अब बजाय के हमारे हक में गवाही देंगे हमारे खिलाफ गवाही जाएगी। अल्लाह ना करे हम में से कोई इस कुरान को छोड़ कर जिंदगी गुजारे। देखिए हम इससे पहले अंजाम पढ़ चुके हैं कि जिसने कुरान की नसीहत से मुंह मोड़ा तो फिर शैतान उसका करीम बन जाता है, और फिर शैतान उसको ऐसी जगहों से बहकाता है कि फिर वो सीधी राह नहीं पाता। तो मैं और आप क्या करें, इस कुरान को मजबूती से पकड़ लें,
याद रखिए कि कुरान मजीद 330 सालों में थोड़ा थोड़ा करके नाजिल हुआ, और इस पर काफिर एतराज करते थे कि कुरान मजीद पहली किताबों की तरह एक बार नाजिल क्यों नहीं हुआ, थोड़ा थोड़ा जो नाजिल हो रहा है। इसका मतलब ये है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बनाते हैं, जितना बन जाता है और लोगों को आके सुना देते हैं। खुद मुसलमानों की भी ख्वाहिश थी कि कुरान एक ही बार सारा नाजिल हो जाए, तो अल्लाह ताला ने इसकी वजूहात बयान कर दी और फरमाया وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة, और उन लोगों ने कहा जिन्होंने कुफर किया, ये कुरान इस पर एक बार क्यों ना नाजिल कर दिया गया, इसी तरह हमने उतारा ताकि हम इसके साथ तेरे दिल को मजबूत कर दे, क्यों थोड़ा थोड़ा करके उतारा, लीनु सब बीता भी ही फुआदत, असल बात है कि ताकि दिल मजबूत हो जाए। ऐसा जब थोड़े थोड़ा थोड़ा करके ग्रेजुअली आप किसी को तबलीग करते ना, तो वो ज्यादा मौसर रहती है कि एक ही दम में आपने सब कुछ बता दिया, ताकि दिल को मजबूत करें। और हमने उसे ठहर ठहर कर पढ़ा, खूब ठहर कर पढ़ना, वरतना होता रतीला, और वो तेरे पास कोई मिसाल नहीं लाते, मगर हम तेरे पास हक और बेहतरीन तफसीर भेज देते हैं, माहौल कर बेहतरीन बात भेज देते हैं। तो असल बात क्या है कि ये कुरान थोड़ा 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 करके इसलिए नाजिल किया ताकि अल्लाह के नबी के दिल को मजबूत किया जाए। इतना ज्यादा इस कुरान का बोझ होता था, एक बहुत बड़ा रिसालत का काम था जो अल्लाह के नबी को अल्लाह ताला ने चुना, और देखिए उन्होंने इस उम्मत के लिए क्या कुछ नहीं तकलीफ बर्दाश्त की, आज हमने कुरान के साथ क्या मामला किया हुआ है। असल बात है दुश्मन के खिलाफ जिहाद का मौका कभी कभी मिलता है, और दुश्मन के खिलाफ लड़ने की हर शख्स ताकत भी नहीं रखता, जबकि हर शख्स अपने आस पास के लोगों को दावत तो दे सकता है ना, इसीलिए अल्लाह ताला ने दावत को कहा जिहाद अकबर, फला तो दिल काफिरी न वजाहिद हम भी जिहादन कबीरा, बस तो काफिरों का कहना मत मान और उनके साथ उनसे जिहाद कर, बहुत बड़ा जिहाद। आप अपने आसपास के लोगों के साथ दावत भी नहीं दे सकते, उन्हें इस किताब की तरफ नहीं बुला सकते, अल्लाह ताला ने इस दावत को जिहादन कबीरा कहा, इसलिए दावत देना हर मुसलमान पर लाजिम है। कोई भी मुसलमान उस वक्त तक दुनिया में कामयाब और आखिरत में अजाब से निजात नहीं पा सकता जब तक वो अपने अमल के साथ साथ लोगों को ईमान व अमल की दावत नहीं देता, और खुद बुराई से बचने के साथ साथ लोगों को बुराई से बचने की तलकीन नहीं करता। अल्लाह करे कि मैं और आप इस दावत का हिस्सा बन जाएं और खुद भी बुराई से रोकें और लोगों को बुराई से रोकने वाले बन जाएं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे और आपको बुराई से बचा के रखे, अल्लाहुम्मा आमीन। आप ये देखिए कि हदीस में आता है, और अगर आप सोचे ना कि मैं और आप इस कुरान सुन्नत का मुताला करें, तो पता चलता है कि अमर बिन मारूफ करना कितना जरूरी है। सैयदना नुमान बिन बशीर से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस शख्स की मिसाल जो अल्लाह की हुदूद पर कायम है, और उस शख्स की जो अल्लाह की हुदूद को तोड़ने वाला उस कौम की तरह जिन्होंने एक जहाज में बैठने के लिए कुरान दाजी की, फिर बाज लोग जहाज के ऊपर के हिस्से में चले गए और बाज लोग निचले हिस्से में चले गए, जब नीचे वालों को पानी की जरूरत होती तो वो जहाज के ऊपर के हिस्से में आकर पानी लेते, फिर अगर वो ये ख्याल करें कि हमारा बार बार ऊपर पानी के लिए जाने से ऊपर वालों को तकलीफ होती है, इसलिए हम अपने ही हिस्से में सुराख खोल लें और ऊपर वालों को तंग ना करें, ऐसी सूरत में अगर ऊपर वाले उनको ना रोकें और ये ख्याल कर लें कि वो जाने उनका काम, हमें इनसे क्या वास्ता, तो इस सूरत में क्या होगा, वो जहाज गर्क हो जाएगा और सब के सब हलाक हो जाएंगे, और अगर वो उनको रोक देंगे तो खुद भी बच जाएंगे और सबके सब डूबने से बच जाएंगे। तो कितना जरूरी है मेरे और आपके लिए कि मैं और आप क्या करें, खुद भी बुराई से बचें और दूसरों को बुराई से बचाएं। अब आखिर में इबादुर्रहमान की सिफात बताई जा रही है सूरत के आखिर में, अल्लाह ताला ने इबादुर्रहमान के अखलाक और किरदार का एक नक्शा खींच कर तमाम लोगों के सामने रखा है कि सूरत व किरदार के लोग हैं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से तैयार हुए, इसके बरक्स वो नमूना अखलाक भी देखें जो आम अरबों में पाया जाता है और जिसे बरकरार रखने के लिए जाहिलियत के अलम बरदार एरी चोटी का जोर लगा रहे, फिर खुद फैसला करो कि दोनों जो पैटर्न है दोनों नमूनों में से कौन सा बेहतर है। फरमाया عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض على الأرض حملا وإذا قاتبهم الجاهلون قالوا سلاما
रहमान के बंदे वो हैं जो जमीन पर नरमी से चलते हैं, इन जिसे कहकर इन सिफात की रोशनी में मैं और आप अपना जायजा लेंगे। नरमी से चलते हैं, जब जाहिल लोग उनसे उलझने की कोशिश करें तो ये उलझने के बजाय अच्छे तरीके से सलाम करते हुए निकल जाते हैं। ये अल्लाह अकबर, इनकी रातें अपने रब के सामने सजदा क़याम करते हुए गुजरती है, इसके बावजूद वो अल्लाह से डरते हैं और ये दुआ करते हैं, रब्बना इसरिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना ग़राम इन्नहा सा'अत मुस्तक़र व मुक़ामा। ए हमारे रब, हमसे जहन्नम का अजाब फेर दे, बेशक इसका अजाब हमेशा चिमट जाने वाला है, बेशक वो बहुत बुरी इधर ठहरने की जगह और इक़ामत की जगह है। क्या बात समझ आ गई। अल्लाह पर वो लोग हैं जिनकी रातें अपने रब के सामने सजदा क़याम करते हुए गुजरती हैं और अल्लाह से डर के किस चीज के अजाब से अल्लाह की पनाह में आना चाहते हैं, जहन्नम के अजाब से। और वो जो कि जब खर्च करते हैं तो ना फजूल खर्ची करते हैं और ना खर्च में तंगी करते हैं, और इनका खर्च इसके दरमियान यानी मुतदल है। वो अल्लाह के साथ किसी दूसरे माबूद को नहीं पुकारते, वो किसी जान को कतल नहीं करते जिसे अल्लाह ने हराम किया, मगर हक के साथ जना नहीं करते, वो किसी झूठ में शरीक नहीं होते, और जब भी हुदा कलाम के पास से गुजरते हैं तो शरीफाना तरीके से गुजर जाते, और जब उन्हें उनके रब की आयात के साथ नसीहत की जाए तो उन पर बहरे और अंधे होकर नहीं गिरते, और वो ये दुआ करते हैं, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता आयुनिन व अज़अलना लिल्मुत्तक़ीना इमामा। ए हमारे रब, हमारी बीवी और हमारी औलादों से आंखों की ठंडक अता फरमा और हमें परहेजगारों का इमाम बना। अल्लाहुम्मा आमीन। इंसानों की जजा के मुतालिक फरमाया, उलाइका युजज़ौन अल-ग़ुर्फ़ता बिमा सबरू व युलक़ौना फ़ीहा तहियतन व सलामा। क्या उनके लिए जन्नत में उन्हों के लिए जजा में बालकाना दिया जाएगा, इसलिए कि उन्होंने सबर किया और इसमें उनका इस्तिक़बाल जिंदगी की दुआ और सलाम के साथ किया जाएगा। ये थे इबादुर रहमान। अल्लाह सुबहान व तआला एक एक जिसे कहा जाए क्वालिटीज के अंदर हमें अमल करने वाला बना दे, और हमें हमारे घर वालों को, हमारे बच्चों को, हमारी आंखों की ठंडक बना दे। अल्लाहुम्मा आमीन। आप देखिए कितनी खूबसूरत क्वालिटी है ना, तो जन्नत जो है वो सबर के बदले, उन्होंने सबर किया और कैसे फिर उनका इस्तकबाल किया जाएगा ना, सलामती के साथ, और वहां भी पहुंचने के बाद तहियतन व सलाम, सलाम ही सलाम। आज दुनिया में ऐसे काम करेंगे तो कल कितनी बड़ी जिसे कहा जाए मौत के वक्त खुशखबरी आएगी। अल्लाह सुबहान व तआला इन तमाम सिफात को मुझे आप अपने अंदर और आपको अपने अंदर लेने वाला बना दे, हम सबको इबादुर रहमान बना दे। अल्लाहुम्मा आमीन। सूरह अशूरा को देखेंगे, मक्की सूरत है। मक्की दौर के वस्त में नाजिल हुई, जब अहले मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मुकाबले में इनकार करते और तरह तरह के बहाने तराशते थे। कभी कहते आप कोई बड़ी निशानी तो लाए नहीं, कभी कहते ये शायर है, कभी कहते ये काहिन है। दूसरी तरफ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत ये थी कि आप इंसानों को जहन्नुम में जाता देख कर गम में घुले जा रहे थे, तो इस सूरत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी। दूसरी तरफ तकब्बुर और हठधर्मी करने वालों को साफ अक़वाम का तज़किरा करके उन्हें बुरे अंजाम से खबरदार किया। क्या हुआ, कुफार के इनकार पर अल्लाह ताला कह रहे हैं अब गम ना करने का हुक्म दिया जा रहा है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत के बारे में निहायत रहम दिल और इनकी हिदायत पर बड़े हरीस थे, इसलिए जब कुफार के इनकार को देखते तो आपको सख्त जैसे काजे तकलीफ होती। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, किताब की आयात है, शायद तू अपने आप को हलाक करने वाला है, इसलिए कि वो मोमिन नहीं होते, अगर हम चाहें तो उन पर आसमान से कोई निशानी उतार दें कि इसके सामने इनकी गर्दनें झुक जाए। बात दरअसल ये है कि इनके पास रहमान के जब भी कोई नसीहत नई नसीहत आती तो ये उसे मुंह मोड़ने वाले हैं, बस बेशक वो झुटला चुके। सो इनके पास जल्दी उस चीज की खबरें आ जाएंगी जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे। अल्लाह के नबी तड़पते थे कि लोग इस्लाम की तरफ आ जाए, ईमान की तरफ आ जाए, इस्लाम कबूल कर लें। फला अल्लाह का बाकी उन नफ्स का आला आसानिहिम इल्लम युमिनु भी हाज़ल हदीस आसफा। आप परेशान होते थे कि क्यों नहीं ईमान लाते, इतना ज्यादा हरीस थे, इतना ज्यादा रहम दिल थे, इतना ज्यादा गैर ख्वाह थे। अल्लाह सुबहान व तआला मुझे और आपको भी, जब मुझे और आप
आपको अल्लाह ताला ने हिदायत दी है, तो मैं और आप इन लोगों के लिए इतनी खैरख्वाह, इतनी रहमदिल, इतनी हरीस हो जाए। अल्लाहुम्मा आमीन। अब साथ में अंबिया की मिसालें दी जा रही है कि अल्लाह ताला ने हक और बातिल और दावत देने वाले और सरकशी व तकबर की बुनियाद पर इस दावत को जुटलाने वालों का अंजाम बाजी करने के लिए सबका अकवाम की तस्करी किए। मूसा और हारून अलैहिस्सलाम ने मिलकर फिरौन और उसके हवारियों को दावत दी, मुजाहिद दिखाए, मगर उन्होंने हुकूमत और ताकत की वजह से अल्लाह के पैगाम को जुटला दिया। ये दुनिया की जो रौनक है ना, वो अक्सर इंसान को अल्लाह की तरफ आने नहीं देती, बल्कि अल्लाह के नबियों को जादूगर करार देकर उन्हें हराने के लिए मुल्क भर के जादूगर इकट्ठे कर डाले। जादूगरों ने मुकाबला किया, हक देखकर ईमान ले आए, मगर फिरौन और उसके हवारी अपने तकबर और घमंड में पड़े रहे। बिलाकर अल्लाह ताला ने ईमान लाने वाले बनी इसराइल को फिरौन के मजालिम से निजात दे दी और फिरौन को उसकी सारी ताकत जमीन समुंदर में गर्क कर दिया। आखिर पर फरमाया, इन्ना फी ज़ालिका लआयतुन वमा काना अक्सरुहुम मुमिनीन वइन्ना रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम। बेशक इसमें यकीनन अजीम निशानी है और उनके अक्सर ईमान लाने वाले नहीं थे। बस अल्लाह ताला को पता था, अल्लाह ताला को पता था कि ये ईमान नहीं लाएंगे। बेशक तेरा रब यकीनन वही सब पर गालिब बेहद रहम वाला है। इस वाक़े से एक तरफ तो देखिए सरदारान मक्का को उनके अंजाम से आगाह किया जा रहा था कि फिरौन जैसा बड़ा बादशाह तो दावत को तौहीद दावत तौहीद को ठुकराने और बनी इसराइल पर जुर्म करने की बर्दाश्त में हमारे अजाब का शिकार हो गया। अगर तुमने भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को तस्लीम ना किया और मुसलमानों पर जुल्म बंद ना किया तो तुम्हें भी फिरौन के अंजाम से दो चार होना पड़ेगा। दूसरी तरफ मुसलमानों को तसल्ली भी दी जा रही है कि जिस तरह अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को फिरौन जैसे जालिम बादशाह से निजात फरमाया, इसी तरह तुम्हें भी अहले मक्का के जुल्मों से तुम से जान दी जाएगी, मगर इसके लिए तुम्हें कुछ वक्त क्या करना पड़ेगा, सबर करना पड़ेगा और सबर जो है वो जन्नत की है। इसीलिए काफिर और मोमिन की सोच का आगे फर्क बता दिया। इस वाक्य में अल्लाह ताला की एक बड़ी बात वाजे फरमाई कि ईमान कोई मामूली चीज नहीं है या तौहीद का इकरार सिर्फ ये नहीं है कि इंसान अल्लाह को अपना खुदा और माबूद मान ले और बस ईमान इंसान की सोच बदल देता है। याद रखिए ऐसा नहीं है कि जब आपने खुदा को माबूद बनाया और उसके बाद आपने कोई जिसे कहा जाए ईमान यहाँ पे काम ही नहीं किया। ईमान इंसान की सोच को बदल देता है। साहिब ईमान जिस तरह अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करता और अपना मालिक और खालिक सब अल्लाह को मानता है, तो वो अल्लाह के अलावा दुनिया की हर ताकत से बेपरवाह और हर जालिम से बेखौफ हो जाता है। जब फिरौन मुल्क भर से जादूगर इकट्ठे करके लाया तो उन्होंने गुजारिश की कि अगर हम मूसा अलैहिस्सलाम पर गालिब आ गए तो हमें इनाम क्या मिलेगा। لا اجر ان كنا نحن الغالبين قال نعم انكم اذا من المقربين। तब जादूगर आ गए तो उन्होंने फिरौन से कहा, क्या वाकई हमारे लिए जरूर कुछ सलाह होगा अगर हम ही गालिब हों। कहा, हाँ और यकीनन तुम उस वक्त जरूर मुकर्रब लोगों से होगे। सुभान अल्लाह, यानी जादूगर फिरौन के सामने इस कदर झुके हुए थे कि उनके लिए अपना काम कि यही उजरत काफी थी कि फिरौन उन्हें अपने मुकर्रबीन में शामिल कर ले। अल्लाह अकबर। लेकिन जब उन्होंने हक को तस्लीम कर लिया और ईमान लिया तो वही गरीब जादूगर ईमान लाने से इस कदर ताकतवर बेखौफ हो गए कि जब फिरौन उन्हें धमकियां दे रहा था कि तुम मेरी इजाजत के बगैर ईमान क्यों लाए हो, मैं तुम्हारे हाथ पांव मुखालिफ सब से काट डालूंगा, तो उन्होंने फिरौन के मुंह पर जवाब देते हुए क्या कहा, ला दीरा इन्ना इला रब्बिना मुनकलिबून। उन्होंने कहा, कोई नुकसान नहीं, बेशक हम अपने रब की तरफ पलटने वाले हैं, बेशक हम लालच रखते हैं, हम तमन्ना रखते हैं कि हमारा रब हमारे लिए खताएं माफ फरमाएगा, वो माफ कर देखा, इसलिए कि हम सबसे पहले ईमान लाने वाले बने हैं। अल्लाह अकबर। ये होती है ईमान की ताकत, जो बातिल के सामने डट नहीं सकता, उसका ईमान दुरुस्त नहीं। आज भी जिनमें ईमान मौजूद है ना, सारी दुनिया उनके मुखालिफ हो जाए मगर वो बेखौफ होकर डटे रहते हैं। अल्लाह मुझे आपको इसी तरह जमा दे कि मैं और आप हक के आगे इस्तेकामत का पहाड़ बन जाए। अल्लाह हमारी ईमान को बचा ले। अब आगे से इब्राहिम अलैहिस्सलाम
السلام کے معبود تانی باطلوں سے کھلا کھلا دشمنی کا اعلان کہ ان کے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کیا کہ ایک تنہا اپنے گھر قوم اور بادشاہ سے ٹکرا گئے تھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا ایک مومن جب خالق کائنات سے اپنا تعلق جوڑ لیتا ہے تو پھر اسے کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابراہیم اذ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا تَعْبُدُونَ قَالُوا نَعْبُدُ أَصْنَامًا فَنَظَلُّ لَهَا عَاكِفِينَ. کے سامنے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان کر جب اس نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا تم کس چیز کی عبادت کرتے ہو, انہوں نے کہا ہم کچھ بتوں کی عبادت کرتے بس انہیں کے مجاوت بنے رہتے. کہا کیا وہ تمہیں سنتے ہیں جب تم پکارتے یا تمہیں فائدہ دیتے یا نقصان پہنچاتے, انہوں نے کہا بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا کہ وہ ایسے ہی کرتے تھے. کہا تو کیا تم نے دیکھا ہے کہ جن کی تم پوچھتے رہے تم اور تمہارے پہلے باپ دادا سو بلا شبہ وہ میرے دشمن ہے سوائے رب العالمین کے. اللہ اکبر, کیسے جب ایمان آتا ہے حق نظر آتا ہے تو اس بندے کا تعلق اللہ سے جڑ جاتا ہے اور پھر وہ اس انداز سے لوگوں سے بات کرتا ہے. انبیاء ان کی اقوام کا مزید تذکرہ کہا, اس کے بعد نوح علیہ السلام, ہود, صالح, لوط اور شعیب علیہ السلام کی دعوت کا تذکرہ کر دیا, پھر یہ بتایا کہ انبیاء کی دعوت کو ماننے والوں کو کس طرح نجات ملتی ہے اور انکار کرنے والوں کو کن کن عذابات سے واسطہ پڑتا ہے, کون کون سے عذاب ان کو اپنی لپیٹ میں لیتے ہیں اور کس طرح وہ ہلاکت سے دوچار ہو جاتے ہیں. آج بھی میں اور آپ اگر چاہتے ہیں نا کہ ہلاکت سے بچیں, از اللہ کے عذابوں سے بچیں, اس قرآن و سنت کو مضبوطی سے تھام لیجیے. آج جو اتنے فتنے ہیں, آج جو اتنی برائیاں ہیں, آج اتنی فحاشی ہے, آج اللہ تعالیٰ کے عذاب کی کئی صورتیں آج اس گلوبل سطح پر نظر آتی ہے. واللہ اعلم بالصواب. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج میں نے اور آپ نے اس کتاب کو چھوڑا ہوا ہے, اس کتاب کے ساتھ تعلق نہیں جوڑا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسا کرنے والا بنا دے. اور کافر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ تہمت لگاتے ہیں کہ جس طرح شیاطین کاہنوں کے پاس جا کر طرح طرح کے قبلے لاتے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اللہ کے مبعوث کردہ نبی نہیں بلکہ وہی شیاطین ان پر یہ کلام نازل کر رہے ہیں. اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم شاعر اور خود کلام بناتے لیکن عزت حاصل کرنے کے لیے خود کو اللہ کا نبی کہتا ہے. اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ. اور بے شک یقیناً رب العالمین کا نازل کیا ہوا ہے جسے امانت دار فرشتہ لے کر اترا ہے تیرے دل پر, کیوں, تاکہ تو ڈرانے والوں سے ہو جائے واضح عربی زبان میں. اور بے شک یہ یقیناً پہلے لوگوں کی کتابوں میں موجود ہے, اللہ پہلی کتابوں میں موجود تھا کہ نبی آئے گا, ہاں کتاب آئے گی, ساری باتیں موجود تھیں. لیکن اس کے باوجود دیکھیے قوموں کے رویے, جب قومیں دنیا پرست ہو جاتی ہیں اپنے آبا اجداد کے دین کو جو پہلے سے بھٹکے ہوئے ان کو فالو کرتی ہیں اور نبی کی لائی ہوئی تعلیمات ان کے نفس پر چوٹ پڑتی ہے تو پھر اسی انداز سے وہ جسے کانچا جھٹلاتے تو اللہ تعالیٰ نے بتا دی کہ تو رب العالمین کا نازل کیا ہوا ہے. مزید فرمایا وما تنزلت به الشیاطین وما ينبغي لهم, اور اسے لے کر شیاطین نہیں اترتے, نہ یہ ان کے لائق ہے اور نہ وہ یہ کر سکتے ہیں. بلا شبہ تو اس جو سننے ہی سے الگ کر دیے گئے ہیں, اصل باتیں ان کو الگ ہی کر دیا گیا, اس سے یعنی وہ سماج سے معزول ہو گئے, سننے ہی سے الگ کر دیے گئے. اب ان کو سمجھ تو کچھ آتا ہی نہیں, جب سننے کی سماج چھین لی جاتی ہے تو پھر پیغام جو لینے کا جو ٹول ہے وہ ہے سماج سننا. پہلا درجہ علم کا کہ انسان بات کو غور سے سنو, اور جب وہی سلب کر دیا جائے تو پھر انسان کے اندر یہ کلام کی حرکت کیسے پیدا ہو. تعجب کی بات ہے نا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر تم جنون اور شیاطین کے آنے کا الزام لگا کر ان کی دعوت کا انکار کر رہے ہو, جبکہ شیاطین تو ان پیروں, کاہنوں اور نجومیوں کے پاس آتے جن کو تم نے اپنا رہنما بنا لیا ہے. اسی لیے فرمایا ہل انبئکم علی من تنزل الشیاطین تنزل علی کل افاق اثیم, کیا میں تمہیں بتاؤں شیاطین کس پر اترتے ہیں؟ وہ ہر زبردست جھوٹے سخت گناہگار پر اترتے ہیں, وہ سنی میں بات لا ڈالتے ہیں اور ان کے اکثر جھوٹے اور شائع لوگ ان کے پیچھے گمراہ لوگ لگتے ہیں. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ بے شک وہ ہر وادی میں سر مارتے پھرتے ہیں, اور یہ کہ بے شک وہ کہتے ہیں جو کرتے نہیں.
यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना तो कहीं वाली कोई अलामत है और ना शायरों वाली, तो फिर ये इल्जाम तुम किस बुनियाद पर लगा रहे हो? और असल बात है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको भी ऐसे इल्जाम ही जो है ना, इस तरह के लोग जो आपको भी तुम मिताजी या इल्जाम लगाते हैं, आपको भी बहुत ज्यादा फनाटिक, बहुत ज्यादा मजनून, बहुत ज्यादा दीवाना, पता नहीं क्या कुछ कहते हैं ना, तो हर दा ये दिन की ये खूबी है अगर वो सही पैगाम पहुंचाने वाला, उस पर लोग एतराजात करते हैं, क्योंकि पैगाम अल्लाह का लोगों के नफ्स पर भारी होता है और नफ्स इतना टेम्पटेटेड हो चुका होता है दुनिया की मोहब्बत में कि वो चाहता नहीं है कि उसके नफ्स यानी जबिल्लत इतनी ज्यादा हाइल होती है, उसका दिल नहीं चाहता कि अपने बाप दादा के दीन को छोड़े या इस कुरान और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारे, फिर वो इस तरह के इल्फाबात लोगों को कहने लगते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला मुझे और आपको बचा लें, और खास कर देखिए शायर की बात, शायर लोग इनके पीछे घूमना लोग लगते हैं, या चाहिए शायरी पोइट्री जो अच्छी है, जो जिसे कहा जाए मतलब ऐसी शायरी के जिसमें कोई ऐसी बात ही नहीं है कि जिसमें नाउज़ुबिल्लाह जिसे कहा जाए शेर क्या जुमली हो या किसी की तोहीन की जा रही हो, ऐसी नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हसन बिन हसन रजी अल्लाहु अन्हु जिसे कहते हैं शायरी किया करते थे और जिसे कहा जाए बेहतरीन अंदाज से कुफार मक्का को जवाब दिया करते थे। तो ऐसी शायरी जो कि आपको मजीद अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे कामों में लगाए, ठीक है, की जा सकती है, जिसमें किसी की हजमिंग की जाए, किसी की दिल आजारी ना हो या कोई भी ऐसी चीज के जिससे शेर का शायब हो, लेकिन हर इसके अलावा अच्छे अशार कहे जा सकते हैं, जैसा कि हसन बिन साबित रदी अल्लाह अन्हु किया करते थे। अल्लाह अकबर। अब आगे से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुले आम दावत देने का हुक्म है कि नबूवत मिलने के बाद 3 साल तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोस्त अहबाब को निहायत खुफिया तरीके से दावत दे रहे थे और ये काम इस तरह राजदानी से अंजाम दिया कि 3 साल तक किसी दूसरे शख्स को कानों कान खबर ना हो सके कि नई दावत कौन दे रहा है। अहले मक्का तब्दीली महसूस कर रहे हैं और जिसे कहा जाए आपस में जय मंगोलियां भी चल रही, मगर इन बातों के मसर किसी को मालूम नहीं हो रहा था, इनको पता ही नहीं चल रहा था ये हो क्या रहा है। फिर अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल कर दी, वह अंज अशीर तकल अकरबीन, और आप और अपने सबसे करीब रिश्तेदारों को डरा, जो भी करीबी खराबदार है रिश्तेदार है उनको डरा। तब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले अपने खानदान को दावत दी, मेरे और आपके लिए क्या बात है, जब अल्लाह ताला मुझे और आपको हिदायत दे तो सबसे पहले अपने घर वालों को दीन की दावत दे, अगर आपके घर वाले दीन पर नहीं, ताकि खुले आम धमा से उठने वाले तूफान के मुकाबले में ताबुन हासिल कर सके। देखिए जब घर वाले आपके मामून बनते हैं ना, तो फिर आपके लिए एक तरह से क्या ढारस और बनती है, फिर आप और कॉन्फिडेंस फील करते हैं पैगाम आगे पहुंचाने में, क्यों, क्योंकि घर के घर वाले आपको ताबुन दे रहे हैं, आपका साथ दे रहे हैं। तो हुआ यही कि क्या हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ये कहा गया कि अपने खानदान को दावत दे, ताकि खुले आम दावत उठने वाले तूफान के मुकाबले में आपको ताबुन हासिल हो सके। जब आपने बात शुरू की तो अबू लहब बदतमीजी से पेश आया, जिससे सारा माहौल बिगड़ गया और मजलिस खत्म हो गई। चंद दिनों के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा खानदान के लोगों को दावत पर बुलाया, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने पहली दावत में मुखालफत की। दिखाने के बाद अपना पैगाम पेश किया और मदद की दरख्वास्त की कि आप तामन करें। इस पर कबीले के सरबरा अबू तालिब ने कहा, भतीजे बाप दादा के दीन को छोड़कर इस दीन को मारने को मेरा दिल तस्लीम नहीं करता, अलबत्ता आपको जो हुक्म दिया गया है इस पर अमल करें, मैं हर मुमकिन आपका तावन करूंगा। इससे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हौसला मिल गया, लिहाजा अगले दिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफा पर चढ़कर कुरैश के एक एक खानदान को आवाज दी, सब लोग जमा हो गए। सोचिए तो आपने अपनी बात का आगाज करते फरमाया, मैंने तुम्हारे दरमियान इतने साल रहा हूँ, तुमने मुझे कैसा पाया? सबने कहा आप हमारे दरमियान निहायत मुअज्जज़ हैं, शरीफ बाप के शरीफ बेटे हैं। अगर मैं तुम्हें कहूँ कि इस पहाड़ के पीछे से एक लश्कर तुम पर हमला आवर होने के लिए चला आ रहा है, तो क्या तुम मेरी बात की तस्दीक करोगे? जी बिल्कुल, इसलिए कि हमने आप में कभी झूठ देखा ही नहीं। अच्छा याद रखो, अल्लाह ताला ने मुझे तुम्हारी तरफ नबी बनाकर भेजा है और मेरा पैगाम क्या है, قولوا لا إله إلا الله تفلحون। कहो तुम सब कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, तुम सब कामयाब हो जाओगे। यहाँ फिर अबू लहब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निहायत बदतमीजी से पेश आया। इसके बाद मुकाबला और हुज्जतबाजी का दौर शुरू हुआ, जो बढ़ते बढ़ते जुल्म सितम और कत्ल तक जा पहुंचा। जब अहले मक्का का जुल्म हद से बढ़ गया तो मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत कर ली, जिसका तज़किरा अल्हम्दुलिल्लाह में और आप सोले पारवी की सूरह मरियम में पढ़ चुके हैं। तो ये थी सूरह अश-शूरा। अल्लाह सुब्हान ताला मुझे और आपको इन तमाम अहकामात पर अमल की तौफीक दे दे। अल्लाहुम्मा आमीन। सूरह अन्नमल को देखेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
नमल अरबी जबान में चींटी को कहते हैं और इसमें चींटियों का जिक्र है, इसलिए सूरत का नाम नमल रखा गया। ये भी मक्का में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़याम के दरमियान दौर में नाजिल हुई। सिदना अब्दुल्ला बिन अब्बास का बयान है कि सूरह अश्शूरा, अन्नमल और अगली सूरत अल कसस इसी तरतीब से नाजिल हुई थी। सूरह अश्शूरा में हक बात को जुटलाने वालों का तस्करा, तो इस सूरत में हक को मानने वालों पर अल्लाह ताला के इनाम व इकराम का तस्करा किया गया। सुभान अल्लाह। इस सूरत में आप देखेंगे दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम और उन पर अल्लाह के इनामात का बतौर खास तज़किरा किया गया है। وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ। अल्लाह सुबहाना मतलब फरमाते हैं, बिलाशुबा यकीनन हमने दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम को एक इल्म दिया और इन दोनों ने कहा तमाम तारीफ अल्लाह के लिए। आज भी जब कभी अल्लाह ताला आपको इल्म की इल्म का नूर दे, कोई भी आपको अल्लाह ताला अल्लाह की तरफ से रिस्क मिले, चाहे वो इल्म का हो, स्किल्स का हो, सेहत का हो, किसी भी टैलेंट का हो, तो उसको अल्लाह की तरफ मंसूब कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फद्दलना, अल्लाह ने फजीलत दी जिसने हमें बहुत से मोमिन मर्दों पर फजीलत दी, और सुलेमान दाऊद का वारिस बना। और उसने कहा ए लोगों, हमें परिंदों की बोलियां सिखाई गई और हमें हर चीज में से हिस्सा दिया गया, बेशक यकीनन यही वाज़े फजल है। अल्लाह तो हमें भी अपने फजल में से अता कर दे। अल्लाहुम्मा अब्सुद अलैना मिन बरकतिका व रहमतिका व फजलिका, दुआ मांगा कीजिए। और सुलेमान के लिए उसके लश्कर जमा किए गए जो जिन और इंसान और परिंदों में से थे, फिर वो अलग अलग तकसीम किए जाते थे। अब देखिए कि आगे जैसे आपने देखा ना कि जानवरों की बोली समझने और उन पर हुकूमत करने के वाकया आगे आए कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जानवर की बोली समझने की सलाहियत दी और इंसान और जिन और जानवरों पर हुकूमत अता फरमाई दी। इस हवाले से अल्लाह ताला ने दो वाकया बयान किए। पहला वाकया चींटी का वाकया है। अल्लाह ताला ने चींटी का एक खूबसूरत वाकया बयान किया कि सुलेमान अपने लाओ लश्कर के साथ एक सफर में थे, एक जगह से गुजर रहे थे जहाँ पर चींटियों के बिल, एक तो होता ना चींटियों के बिल बने हुए थे। एक चींटी ने सुलेमान ने इस्लाम का लश्कर देखा तो बाहर घूमने वाली चींटियों से मुखातिब होकर बोली, अपने घर में दाखिल हो जाओ, कहीं सुलेमान अलैहिस्सलाम और उसके लश्कर तुम्हें कुचल ना दे और वो शऊर ना रखते हो, उनको पता ही ना चले। सुलेमान अलैहिस्सलाम इस चींटी की हमदर्दी देखकर बहुत खुश हुए। फौरन उन्हें अपनी रब की नेमत याद आ गई कि अल्लाह ने उन्हें जानवरों की बोलियां समझने की सलाहियत दी। अल्लाह जो चाहे कर सकता है, वो मालिकुल मुल्क है, वो अला कुल्ली शैन कदीर है। रमजान की घड़ियों में उससे जो मांगना है मांग लीजिए, हर चीज देने पर कादिर है, बस आप मांग के देखिए। तो देखिए कितना इस नेमत पर शुक्र अदा कर रहे हैं कि जानवरों की बोलियां समझने की अल्लाह ने इनको सलाहियत दी, इसीलिए अल्लाह का शुक्र अदा करने लगे। और फिर क्या कहने लगे, उसकी बात से हंसता हुआ मुस्कुराया और उसने कहा ए मेरे रब, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी नेमत का शुक्र करूं जो तूने मुझ पर और मेरे माँ बाप पर की, और ये कि मैं नेक अमल करूं जिसे तू पसंद करे, और अपनी रहमत से मुझे अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा। किस कदर नेमत लेने के बाद अल्लाह की शुक्रगुजारी करते हैं। आज कितनी ब्लेसिंग है मेरी और आपके पास, ठीक है अल्लाह का एहसान है, जिस लेवल पर अल्लाह ने चुना, ये छोटी बात है कि अल्लाह ने अपने इस कलाम की पढ़ने की तौफीक दी। शहूरी तौर पर पढ़ते तो पहले भी बहुत दफा थे, लेकिन मैं और आप इस हिदायत की नेमत का कैसे शुक्र अदा कर सकते हैं। असल बात है, शुक्र अदा उसी वक्त हो सकता है जब मैं और आप इस किताब को मजबूती से पकड़ लें। ये आपको दुनिया के में भी रास्ते दिखाएगी और आखिरत में यही आपकी खैर ख्वाह, यही आपकी मदद करेगी। अल्लाह सुबहाना व तआला जो भी नेमतें हमें मिली है उस पर दिल की गहराई से शुक्र अदा करने वाला बना दे, हमें शकारन बना दे, रहाबन बना दे। अल्लाहुम्मा आमीन। कैसे शुक्र अदा कर रहे ना अब आगे से दूसरा, जैसे कहा जाए खुद खुद और कौमी सभा का वाकया। तौहीद इलाही इतनी आम चीज है कि जानवर तक उसे समझते और मानते हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास तमाम किस्म के जानवर रहते थे और वो उनसे अपने काम करवाते थे। एक दिन ऐसा हुआ कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने खुद को गायब पाया तो सब नाराजगी का इजहार किया। कुछ वक्त
बाद हुदहुद हाजिर हुआ। जब उससे गायब होने की वजह पूछी तो उसने कहा, यमन में कौम सबा के मुतालिक खबर लेकर आया हूँ। इस कौम के पास दुनिया की हर चीज मौजूद है और उन पर एक औरत हुकूमत कर रही है और उसका एक बहुत बड़ा और अजीम शान तख्त है। मजहबी एतबार से इस कौम की हालत ये है कि वो अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा करते हैं और शैतान ने उनके लिए उनके अमल मुजयन कर दिए, बस उन्हें असल रास्ते यानी अल्लाह को सजदा करने से रोक रखा है। शैतान का तो काम ही है कि वो हम सब अल्लाह को छोड़कर और उसकी बात माने और उसी को अपना खालिक और माबूद माने, ऐसे अमल को मुजयन करता है। और असल बात है कि जो शैतान की चालों को समझ सकेगा और जो इस कुरान को मजबूती से थामेगा तो फिर ही शैतान के वसवसों और उसकी चालों से महफूज रह सकेगा। क्या कहा और उसने परिंदों का जायजा लिया तो कहा, मुझे क्या है कि मैं फलाह हुदहुद को नहीं देख रहा, या वो गायब होने वालों में से है? यकीनन मैं उसे जरूर सजा दूंगा, बहुत सख्त सजा, या मैं जरूर ही उसे ज़बह कर दूंगा, या वो जरूर ही मेरे पास कोई वाज़ह दलील लेकर आएगा। बस वो कुछ देर ठहरा जो ज्यादा ना थी, फिर उसने कहा, मैंने इस बात का इहाता किया है जिसका इहाता तूने नहीं किया और मैं तेरे पास सभा से एक यकीनी खबर लाया हूँ। बेशक मैंने एक औरत को पाया है कि उन पर हुकूमत कर रही है, उसे हर चीज में से हिस्सा दिया गया है और उसका एक बड़ा तख्त है। मैंने उसे और उसके कौम को पाया कि वो अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा करते हैं और शैतान ने उनके लिए उनके अमाल मुजयन कर दिए हैं, बस उन्हें असल रास्ते से रोक दिया है। बस वो हिदायत नहीं पाते ताकि वो अल्लाह को सजदा ना करें जो आसमान और जमीन में छुपी चीजों को निकालता है और जानता है, और जो तुम छुपाते हो जो जाहिर करते हो। अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई मौबूद नहीं, जो अर्श अजीम का रब है। अल्लाह पर अल्लाह ताला तो हमें अपनी बड़ाई दे दे कि वाकई हम अपने अजीम रब को मान के उसकी बंदगी करें, उसके हुक्मों के आगे झुक जाएं, उसकी नाफरमानी से बचें। अब आगे से क्या होता है? सुलेमान अलैहिस्सलाम फौरन उन्हें कत्ल का जिसमें इस्लाम कबूल करने की दावत थी। जब खुद हो दिया कत्ल कर मलका सबा के पास पहुंचा तो उसने अपने सरदारों वजीरों मशीरों की मजलिस मुनक्कद कर डाली और उनके सामने सारी सूरत हाल वाज़ेह की और उनसे मशवरा मांगा। वजीरों ने जज्बाती होकर कहा, कोई बात नहीं, हमें इसकी बात मानने की जरूरत नहीं है, अगर उन्होंने हमला किया तो हम मुकाबला करेंगे, लेकिन आप जो मुनासिब समझें फैसला करें, हम मानने के लिए तैयार हैं। तो मलका ने कहा, قالت ان الملوك اذا دخلوا قريه افسدوها وجعلوا عزت اهلها اذله وكذلك يفعلون। उसने कहा, बेशक बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो उसे खराब कर देते हैं, कितनी जहीन थी, और उसके रहने वालों में से इज्जत वालों को जलील कर देते हैं, और इसी तरह ये करेंगे। और बेशक मैं इनकी तरफ कोई तोहफा भेजने वाली हूँ, फिर इंतजार करने वाली हूँ कि एलची क्या जवाब लेकर पलटते हैं। जब मुल्के बिल्कीस का वफद सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास आया, माल उजर के ढेर लगा दिए, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम समझ गए कि उन्होंने मुझे आम बादशाह समझा है। और माल और दौलत के भूखे होते हैं ना जो आम दुनिया के बादशाह, तो आपने इनका माल रद्द कर दिया और फरमाया, मुझे अल्लाह ने तुमसे बेहतर दे रखा है, मुझे उसकी जरूरत नहीं। फिर उन्हें इस्लाम का तारुफ कराया और उन्हें इस्लाम कबूल करने की दावत दी और साथ फरमाया, अपनी मलका को जाकर बता दो, अगर उसने इस्लाम कबूल करने से इनकार किया तो हम उन पर ऐसे लश्कर लेकर आएंगे जिनके मुकाबले की उनमें किसी में ताकत नहीं, और हर सूरत उन्हें इससे इस हाल में जलील और हकीर होकर निकाल देंगे। अल्लाह अकबर, कितना खूबसूरत अंदाज है। अल्लाह करे आज के बादशाह ऐसे हो जाए कि दुनिया के मालूम पे नजर ना रखे, बल्कि जो अपनी जिम्मेदारी है, जो अपनी रियाया की जिम्मेदारी है, उस पर नजर रखे और अल्लाह पर तवक्कुल करें। अल्लाह ताला हमारे अंदर ऐसी तौहीद रासे कर दे कि हम सिर्फ अल्लाह की तरफ नजरें लगाएं। फलम्मा सुलेमान कहला अतुमिद्दूननी बिमालिन फमा आतानी अल्लाहु खैर मिम्मा आताकुम बल अंतुम बिहदीयतिकुम तफरहून। तो जब वो सुलेमान के पास आया तो उसने कहा, तुम माल के साथ मेरी मदद करते हो तो जो कुछ अल्लाह ने मुझे दिया उससे बेहतर है जो उसने तुम्हें दिया है, बल्कि तुम ही अपने तोहफे पर खुश होते हो। इनके पास वापस जा, अब हर सूरत हम उन पर ऐसे लश्कर लेकर आएंगे जिनके मुकाबले की उनमें कोई ताकत नहीं, और हर सूरत उन्हें इससे इस हाल में जलील करके निकालेंगे कि वो हकीर होंगे। अल्लाह अकबर। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका तहाइफ यानी जो मलका के तहाइफ
वाइफ देखो वापस कर दिए, तो उसे समझ लग गई कि सुलेमान कोई लालची बादशाह नहीं है। मजीद जब उसने अपनी सिफारतकारों की जबान से सुलेमान अलैहिस्सलाम के हालात सुने तो उस पर सुलेमान अलैहिस्सलाम का रो पड़ गया। तब उसने सोचा कि मुनासिब ये है कि वो खुद उनकी मुलाकात के लिए बैतुल मक़दस जाए। चुनांचा वो अपने जैसे कहते हैं बहुत ही शाही साजो सामान के साथ सबा से फलस्तीन की तरफ रवाना हुई और इसने दरबारी सुलेमान में इतना भेज दी कि मैं आपकी दावत आपकी जबान से सुनने और गुफ्तगू के लिए हाजिर हो रही हूँ। जब मलका बैतुल मक़दस के करीब पहुंच गई तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे सरप्राइज देने और अपनी हैरत अंगेज दावत का मुजाहरा उसे दिखाने के लिए उसका अजीम शान तख्त लाने का हुक्म दिया। अल्लाह अकबर। पहला या अय्युहल मलौ अय्युकुम यातीनी बिअर्शिहा क़ब्ल अन यातूनी मुस्लिमीन। कहा ऐ सरदारो तुम्हें से कौन इसका तख्त को इस तख्त मेरे बाद यानी इस तख्त को मेरे पास लेकर आएगा इससे पहले कि वो फरमा बदार होकर मेरे पास आए। जिनों में से एक ताकतवर शरारती कहने लगा मैं उसे तेरे पास उससे पहले ले आऊंगा। तो अपनी जगह से उठे और बिला शुबा मैं इस पर यकीनन पूरी ताकत रखने वाला अमानत दार हूँ। क्या कुछ ताकत अल्लाह ने जिनों को दी हुई थी। उसने कहा जिसके पास किताब का एक इलम था मैं इसे तेरे पास इससे पहले लेकर आता हूँ कि तेरी आँख तेरी तरफ झपकी। पर जब उसने अपने पास पड़ा हुआ देखा तो उसने कहा ये मेरे रब की फजल से है ताकि वो मुझे आजमाए। अल्लाह हू अकबर। कि मैं शुक्र करता हूँ या ना शुक्र करता हूँ। जिसने शुक्र किया तो वो अपने ही लिए शुक्र अदा करता है। कितनी अहम बात है। वमन शकर फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सिह वमन कफर फइन्ना रब्बी गनीयुन करीम। और जिसने ना शुक्र की तो यकीन मेरा रब बहुत बेपरवाह बहुत करम वाला है। कहा इसका तख्त उसके लिए बेपहचान कर दूं यानी उसको इस अंदाज से पेश करो कि उसको पता ना चले कि उसका तख्त है ताकि हम देखें कि क्या वो राह पर आती है या उन लोगों से होती है जो राह नहीं पाते। अल्लाह करीम में और आप अल्लाह की नेमतों के खूब खूब शुक्रगुजारी करने वाले बन जाए ताकि इसका फायदा हमें अपनी जिंदगी में देखे। और शुक्रगुजारी जन्नत में इंसान को ले जाती है। फिर क्या हुआ? फिर जब वो आई तो उससे कहा गया कि क्या तेरा तख्त ऐसा ही है? उसने कहा ये तो गोया वही है उसके सुलेमान अलैहिस्सलाम की नबूवत और इल्म के शवाहिद देखे। तो फौरन मुसलमान हो गए। फिर जब वो आई तो उसे कहा गया तेरा तख्त ऐसा ही है। उसने कहा ये तो गोया वही है और हम उससे पहले इल्म दिए गए थे और हम फरमा बदार थे और उसे उस चीज ने रोके रखा जिसकी इबादत वो अल्लाह के सिवा करते थे। बस अल्लाह के सिवा जिनकी इबादत करो तो फिर वो अल्लाह की तरफ कब आने देते। बिला शफा वो काफिर लोगों में से थी। अल्लाह अल्लाह सुबहान व तआला हमें भी ये तमाम आयात को पढ़कर इस पर ईमान लाकर शहूरी मुसलमान बनने वाला बना दे। ये वो कहानियां वो किस्से ही देखे कि जब इनके सामने हकीकत खुली तो कैसे जैसे कहते ऐसा ईमान ले आए कि रहती दुनिया तक इस कुरान मजीद में ये वाकयात रख दिए गए। अब क्या यमन की ज़रात के मुकाबले में सुलेमान अलैहिस्सलाम का मुल्क सनअतकारी में बहुत तरक्की याफ्ता था, खुसूसन जो शीशा साजी की सनअत बड़े उरूज पर थी। जब मलका को महल में आने की दावत दी तो जब वो महल में दाखिल हुई तो देखकर शायद पानी मतलब उसको लगा कि शायद ये पानी का हौज है। तो उसने अपनी सलवार के जो पैंचे है ना वो ऊपर उठा लिए कहीं भीग ना जाए। लेकिन वो देखकर हैरान रह गई कि उसे पानी ने छुआ तक नहीं। दरअसल वो पानी नहीं नफीस तरीन शीशा लगा हुआ था। ये देखकर उसे यकीन हो गया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम वाकईतन अल्लाह के नबी हैं कि इतनी अजीम शान सल्तनत के मालिक होने के बावजूद जरा बराबर भी तकबर और बड़ापन नहीं है बल्कि कदम कदम पर अल्लाह के सामने झुके चले जाते हैं। उससे कहा गया इस महल में दाखिल हो जा। तो जब इसने उसे देखा तो उसे गहरा पानी समझा और अपनी दोनों पिंगलियों से कपड़ा उठा लिया। उसने कहा यह तो शीशे का साफ मुलायम बनाया हुआ फर्श है। उस मलका ने कहा ए मेरे रब बेशक मैंने अपनी जान पर जुलम किया और मैं
फरमान के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए फरमा बदार हो गई। इन वाकयात के बयान करने का क्या मकसद था कि तौहीद, अल्लाह की तौहीद पर ईमान लाने वालों को अल्लाह ताला सिर्फ आखिरत में जन्नत और इनामात नहीं देता, बल्कि उसी दुनिया में भी अल्लाह अपने बंदों को नेमत, हुकूमत और ताकत से सरफराज करता है और काफिरों के मुकाबले में इज्जत अता करता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करें कि इस दीन के साथ अल्लाह ताला मुझे और आपको सरबुलंदी दे। अल्लाह के हुक्मों को मानने में नेमत मिलती है, हुकूमत मिलती है, ताकत मिलती है और सबसे बढ़कर काफिरों के मुकाबले में इज्जत मिलती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे और आपको इस दीन पर जमा दे और हम सब के लिए काफी हो जाए। अल्लाहुम्मा लक अलहम्द व लक अश्शुक्र कुल्लु। अल्लाह हमें बेहतरीन अंदाज से इस रमजान के महीने में बेहतरीन मुसलमान बनने वाला बनाए और यही ईमान हमेशा या अल्लाह इसको बरकरार रखने के लिए अल्लाह ताला हमें इस कुरान और सुन्नत को मजबूती से हमेशा थामने वाला बना दे, ना कि सिर्फ रमजान का मुसलमान बना। अल्लाहुम्मा आमीन। इंशाल्लाह थिंग्स टू डू को देखते हैं। चश्मा अल्लाह ताला की जात है, लिहाजा इसी से बरकत तलब करनी है। कयामत के दिन की हसरतों से बचने के लिए इस कुरान को दुनिया में मजबूती से थाम कर इस पर अमल करना है। दुनिया और आखिरत में अजाब से बचने के लिए लोगों को भी ईमान और अमल की दावत देनी है। अल्लाह ताला के साथ अपने मामलात खुले और छुपे दुरुस्त करने हैं। इबादत रहमान की सिफात को अपने अंदर पैदा करना है। अपनी जिंदगी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक गुजारना है। हर तरह के जिना से बचने की कोशिश करनी है। सारे लोगों की कंपनी अख्तियार करनी है और बुरे लोगों की दोस्ती से बचना है। बेहूदा और फजूल बातों से बचना है। अल्लाह ताला से रो रो कर आग के अजाब से बचने की दुआ करनी है। अल्लाह ताला से दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमें मुत्तकियों का इमाम बना दे। जमीन पर नरमी से चलना है, अकड़ कर नहीं चलना। जाहिल लोगों से बहस मुबाहिसा करके उलझना नहीं है, बल्कि सलाम कहकर वहां से चले जाना है। हर तरह के झूठ से बचने की कोशिश करनी है। मुतदिल अंदाज से अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करना है। जन्नत में बालाखानी पाने के लिए सब्र करना है। लोगों के साथ रहम का मामला करके इनकी उनके लिए हिदायत के लिए हरीस होना है। अपने ईमान को मजबूत करना है और उसके लिए लोगों की मुखालफत से बेखौफ होकर दीन पर जमे रहना है। अपने बाप दादा की अंधी तकलीफ नहीं करनी अगर वो दीन पर ना हो। रातों को उठकर इबादत की आदत डालनी है। अपनी गलती का एतराफ करके आइंदा के पछतावे से निकलना है। अपने घर वालों और रिश्तेदारों को दीन की तरफ बुलाना है। नेमत पाकर तकब्बुर और बड़ाई का इजहार नहीं करना। दुनिया में नेमतें, हुकूमत, ताकत और इज्जत पाने के लिए तौहीद पर जमे रहना। सुलह करने में पहल करनी और वालदैन को खुश रखना है। واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته। आप सब अपने लिए दुआ कर लीजिए। जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुझे उम्मीद है कि आपने अपने लिए दुआ कर ली होगी। इंशाल्लाह अगर आप में से कोई भी अपनी शेयरिंग करना चाहता है तो ज़रूर कीजिए। बहुत अहम आज का जुस्सा और ख़ास कर देखिए आज आपने बारकल्ला कितनी सारी सूरतों को देखा ना एक स्ट्रेच में माशाल्लाह। और जिस तक खुलासा था तो बहुत ही मुख्तसरन लेकिन जामे इस सेंस में कि सारी बातें ऑलमोस्ट इसमें कवर कर दी गई। आपने सूरतुल नमल को देखा, अल्हम्दुलिल्लाह सूरह कसस को देखा और सॉरी सूरह नमल को देखा और इससे पहले क्या कहते हैं सूरह जो आपने फुरकान जो आपने शुरू की जो हमने की ना अल्हम्दुलिल्लाह फुरकान सूरह शुरा सूरह नमल ना। तो अल्लाह ताला मुझे और आपको बस अमल की तौफीक दे, अल्लाह ताला हम सबको बामल बना दे। जी अगर आप में से कोई शेयरिंग करना चाहते हैं तो ठीक है, वरना मैं इंशाल्लाह रूम को बंद करूंगी। अल्लाह ताला मुझे और आपको जो भी सुना है उस पर अमल की तौफीक दे दे। खास कर देखे इबादुर रहमान की सिफात ना उस पर ज़रूर पॉन्डर कीजिएगा और उनकी चेकलिस्ट बनाइए, उसको देखिए कि वो कौन कौन सी खसूसियात हैं जो कि इबादुर रहमान के अंदर है ना। और फिर इंशाल्लाह अल्लाह से दुआ करिएगा इन रातों में इन दिन की घड़ियों में कि अल्लाह ताला वो तमाम सिफात मेरे और आपके अंदर आ जाए। जी सिस्टर फरीदा आप कुछ कहना चाहती हैं, प्लीज़ आप कुछ कहिए। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सिस्टर फरीदा थैंक
किया मुझे, लेकिन ये क्या शुक्र है कि लास्ट बार सूरह नमल में ज्वाइन कर लिया मैंने। और ये था कि मतलब मैं सोचती थी कि देखो 10 बजे मैं रेडी हो गई थी कि मैं करूंगी, लेकिन इंसान नसी भूल जाता है बिल्कुल इंसान बोल रहा था। जी, तो अब ये कि बस मैंने मुझे जब वो बात बहुत लगी वो के जन्नत की अफरीद की जो मतलब जो कि मैं अपने आप को दिखा रहा था कि मैं इतना मेरा पावर है स्ट्रेंथ है ना तो मैं ला सकता हूँ। तो दूसरा जो उसके ऑपोजिट था वो नॉलेज के बेसिस पे उस अपनी स्ट्रेंथ दोनों की काबिलियत से ही वाज एबल टू ब्रिंग। तो उसके बाद अगली आयत जो आती है वो सिर्फ हमें शुक्रगुजारी के पर, तो आई वाज कनेक्टिंग द टू टुगेदर। मैं मतलब ये इंसान जो है हमारे लिए ये जो आपके खासकर मुझे ये फील हुआ अपना कि इफ आई एम गोइंग टू बी जैसे मैं अपनी स्ट्रेंथ को शो करती, जैसे अक्सर इंसान होते हो कहते हैं कि हाँ मैं वर्कआउट करूंगा मुझे कुछ नहीं होगा, मतलब ये कि ये कोविड भी नहीं मुझे अटैक कर सकता, लेकिन इतने स्ट्रांग आजकल 40 इयर्स 30 इयर्स के लोगों को भी अटैक कर रहा है जो कि इतने फिट है। उसके बावजूद भी मैं ये सोच रही थी कि देखो क्यों, क्योंकि हम नाशुक्रे हैं के अल्लाह इसके कनेक्शन देखो दोनों को। अगली आयत फौरन आ जाती कि अगर तुम्हें अल्लाह ने स्ट्रेंथ दी है तो यू शुड बी ग्रेटफुल फॉर व्हाट यू हैव। अल्हम्दुलिल्लाह, तो जज़ाकअल्लाह खैर सिस्टर फरीदा। वाकई अल्हम्दुलिल्लाह जो आपने बात की ना थैंकफुल की, कि अल्लाह ताला से हर वक्त ग्रेटफुल इंसान इंसान रहे, जो भी अल्लाह ताला ने इंसान को नेमत दी है। और वाकई अमूमन जो हमारे रवैया होता है कंप्लेनिंग ज़्यादा होती है ना, और जो नहीं है उस पर ही ज़्यादा कंप्लेनिंग है। जो मिला है जो भी है उसको ले लेना बस अल्लाह ताला। ये भी जो भी रमज़ान की घड़ियाँ हैं, इतनी कमिटमेंट होती है, आप सोचिए कि ये भी करेंगे लेकिन एट द एंड ऑफ द रमज़ान हम सब खाली हाथ बैठे होते हैं कि कुछ भी नहीं कर पाए ना। तो बस अल्लाह का एहसान है कि मैं तो यही सोच रही थी कि कम से कम मैंने जो कमिटमेंट किया और हमारे साथ जो आप सारी बहनें कमिटेड हैं, तो कम से कम कुछ ही सही के 1 घंटा मैं सोचती हूँ कम से कम बुराई से तो बचेंगे, कुछ तो कान में जाएगा ना। और वही बात है कि जब कोई कोई चीज़ कान में जाती है तो कुछ तो रिमाइंडर किसी वक्त याद आ जाता है, ओ नहीं ये नहीं करना ना। तो मैं यही सोची थी कल, जो मैं मुझे बहुत ज़्यादा क्लिक किया जो मैंने आपके साथ वाक़या शेयर किया, तो मुझे याद है मैंने आपसे किसी अरबी का वाक़या शेयर किया था कि, तो मुझे कल पेपर बल्कि मैं 2-3 दिन से सोच रही थी कि इतना पायस पर्सन था, इतना ज़्यादा ईमान वाला था, अल्लाह ताला ने इतनी यंग एज में उसको इतना कुछ, यानी मौज़न होना, फिर खासकर अल्लाह का नाम बुलंद करना कोई छोटी बात तो नहीं है ना। तो मैं सोच रही थी कि सिर्फ एक निकाह पढ़ने से ना तो ना उसको निकाह पर कुदरत हुई और ना ही उस जिसे कहा जाए उसका ईमान रहा ना, ईमान भी चला गया। तो मैं और आप में से कोई भी किसी भी ईमान के लेवल पर पहुंच जाए तो सिर्फ अल्लाह की ग्रेटफुलनेस है कि अल्लाह की तौफीक है कि उसने मुझे और आपको ये ईमान का दर्जा दिया कि मैं और आप बुराइयों से बचे और मैं और आप नेकियां कर रहे हैं। हमें ताकत नहीं है कि हम में से कोई भी बड़ी लेवल पर पहुंच कर या कुरान पढ़ने पढ़ाने के बाद अपने आप को सेफ समझे, हम तो बहुत ज्यादा खतरों में ना, किसी वक्त भी हमारे दिल की हालत बदल सकती है। तो जैसे अभी आपने कहा ना, इतना ग्रेटफुल होना हम सबको अल्लाह ताला का कि जो मिला है, शुरू में भी मैंने देख आपको बताया था जो सुलेमान अलैहि सलाम के, कि वो कैसे कहते हैं हाजा रहमत मिन रब्बी, ये मेरे रब की रहमत है, मेरा और आपका तो कोई कमाल ही नहीं है ना। तो बस अल्लाह ताला मुझे और आपको ऐसा करने वाला बना दीजिए। सिस्टर आफिया प्लीज आप लीजिए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के तो वाकई में इतना प्यारा खुलासा कुरान का सिलसिला था, क्योंकि वाकई में सूरह नमल में जो हजरत सुलेमान अलैहि सलाम से वाकया, बिल्कुल से जो वाकया, तो हमेशा तो इतना प्यारा लगता है सुनने में। तो मैंने जो अपने लिए पॉइंट नोट किया था, जो कि हर दफा इसकी रिमाइंडर होता है सूरह फुरकान में, शैतान की दोस्ती और दोस्तों का जो चुनाव है ना, तो मैं आज इसको इस हवाले से देख रही थी कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख शुक्र है। जब ये सूरत ये आयत आप बता रही थी समझा रही थी तो सब शुक्र तो निकल रहा था, लेकिन साथ साथ एक जहन में एक ये भी बात आ रही थी कि मुझे तो दोस्त अच्छे मिले हैं, मैं कैसी दोस्त हूँ किसी का। बिल्कुल
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र है कि हमारे सर्कल में हमारे जिनसे जिनके साथ उतना बैठना है वो तो दीन में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से हमें भी इसको हमें भी साथ लेके चलते हैं। लेकिन मुझे मैं आज ये सोच रही थी कि मैं कैसी दोस्त साबित हो रही हूँ, मतलब वो फिक्र मुझे अपने लिए लग रही थी कि मैं किस हवाले से अपने दोस्तों के लिए मददगार हूँ या सिर्फ मैं ही इस चीज के लिए हूँ कि मुझे दोस्त अच्छे मिले। बस ये चीज मुझे आज बहुत ज्यादा लाइक सोचने में मजबूर कर रही थी कि मेरा जो किसी को अगर साथ मिला है तो वो मेरे बारे में किस तरह से मुझे ले रहा है, कि मैं वाकई में एक अच्छी दोस्त साबित हूँ नहीं हूँ, या मैं किसी के इस तरह से हूँ कि भाई मैं उसके लिए दीन में मददगार हूँ। तो मैं वही सोच रही थी कि हम अपने लिए तो लोगों को बहुत जज करते हैं अपने हवाले से, लेकिन अपना तज़किया करना जो हम जो मेन इम्पोर्टेंट पॉइंट होता है ना, तो फिर हम वहां पे इस चीज को जो है शायद, या तो मैं हूँ इस तरह की कि मैं शायद भूल जाती हूँ, तो नहीं तज़किया नहीं हम उसमें दूसरों के हवाले से तो बहुत इस चीज को जजमेंटल कर लेते हैं, लेकिन अपने लिए भी हमें जो है जरूर इस चीज को सोचना चाहिए कि हम कहाँ पर हैं, कि हम हमसे लोगों को कितना फायदा पहुंच रहा है। नहीं कह रही, देखिए यही है ना कि जब हम सुनते हैं ना कोई अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आप फोकस होके सुने ना, जरूर कुछ ना कुछ आपको जरूर क्लिक करेगा, क्योंकि ये वो टूल्स हैं जिनके जरिए से इल्म अंदर जाता है, और सुनना खास कर गौर से ना, और उस वक्त जो आपके अंदर एक जैसे तस्की की जो जैसे अभी आपने बात की ना कि दिल में एक अपना ख्याल आया कि मैं कैसी फ्रेंड हूँ ना, और जाहिर बात है जब अगर आप अच्छी हैं तो आपका अच्छा इन्फ्लुएंस आपकी दोस्तों पे पड़ेगा ना, और अल्लाह ना करे अगर आप खुद अच्छी नहीं है तो वक्त आएगा हो सकता है वो आपको अपने अंदर ले लें या आप उनको अपने अंदर ले लें अपनी कंपनी में। तो बहुत अहम है कि वाकई मैं और आप भी सोचें कि क्या वाकई मेरी कंपनी लोगों को अल्लाह की याद दिलाती है, और क्या वाकई मैं जब लोगों की मौजूदगी में होती हूँ तो लोग अल्हम्दुलिल्लाह इसी हवाले से मुझे याद करते हैं। तो ये सारी वो है ना, मा कद्दमू आसारहुम, अल्लाह ताला मुझे और आपको ऐसे दोस्त बनने वाला बना। सिस्टर वहीदा, प्लीज आप कुछ कहिए इंशाल्लाह। वालेकुम जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो ये तीनों सूरतों में एक चीज मेरे लिए बहुत ज्यादा वो हुई कि अस्तगफार, के जब भी कोई गलती हो जाए, कोई भूल चूक हो जाए तो इंसान अस्तगफार करे। तो उससे रिलेटेड मेरे दिल में आ रहा था कि ये रमजान में भी यही कहा है कि ज्यादा से ज्यादा अस्तगफार करो। जिस वक्त इंसान अस्तगफार करता है तो अल्लाह ताला को वो बहुत अच्छा लगता है कि इस बंदे को अपनी गलती का एहसास हो गया है, ये वापस आ गया है। अल्लाह ताला तो इंतजार में होते हैं, बल्कि एक जगह पे सुना था कि फरिश्ते गलती को इतना नहीं लिखते कि शायद ये माफी मांग ले और इसकी गलती को मिटा दे। तो ये बात इतनी अच्छी, मेरे अक्सर दिल में यही बात होती है कि कोई अगर मुंह से बाहर निकल जाए फौरन अस्तगफार कर ले। अस्तगफार में सुभान अल्लाह ताला की खुशनुदी छुपी हुई है कि अल्लाह ताला इससे, अस्तगफार का मतलब यह है कि इंसान अपने आप में तकब्बर में नहीं रहता, उसके अंदर आजजी आती है। तो ये चीज जो है ना, ये सारी चीजों की कि हम आपने कहा ना कि अब अब्दुर रहमान जो है वो कैसे हैं, तो मैं सबसे पहले पॉइंट यही रखूंगी कि वो सबसे पहले अस्तगफार में, देखिए रमजान में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीनों अशरों में अस्तगफार कर, रब्बी फिर खैरुर रहीम अस्तगफिर, मतलब ये अस्तगफार एक ऐसी चीज है जो इंसान को छोटा और अल्लाह को बड़ा करती है। तो मेरे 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 दिल में ये अस्तगफार के मुतलक, बल्कि कोशिश करती हूँ कि हर वक्त ये लफ्ज मुंह पे रहे ताकि इंसान अपने आप को वो नहीं समझता कुछ भी, उसमें अल्लाह की आजिज़ी आती है। ये अस्तगफार में इतनी ज्यादा अल्लाह की हिकमत छुपी हुई है ना कि आप सच्चे दिल से अगर अस्तगफार करती हैं ना, आपके आहिस्ता आहिस्ता सारे दरवाजे फिर खुलते हैं। फिर इंसान अल्हम्दुलिल्लाह हर वक्त वो गलती करने से चौंकता है कि नहीं, फिर अगर हो जाती है ना, फिर इंसान में इतना कॉन्शियस रहता है कि ये हुई है, मैं फौरन माफी मांग लूं। बार दफा कोई अल्हम्दुलिल्लाह ज्यादा मुंह से मैं गलती निकलती तो मैं तो देखिए ना नफल पढ़ लेती हूँ, अल्लाह माफ कर, अल्लाह अस्तगफार, मैंने कोई ज्यादा बात ना कर दी हो, कोई कुछ ना हो, अल्लाह मैंने, वो अस्तगफार एक ऐसी चीज है। ये हमें भी ये रमजान शुरू हुआ है, अल्लाह ताला इसमें ज्यादा से ज्यादा अल्लाह का बंदे बने और अस्तगफार आमीन का वो ज्यादा से ज्यादा वीर्द करें, अपनी आमीन गुनाहों की माफी मांगे, इसमें आमीन सारी चीजें ही आ जाती हैं। अल्लाह ताला
बस कबूल कर कभी लीजिए बारे कबूल कर बारे लिया। आमीन। आमीन जज़ाकअल्लाह सिस्टर वहीदा माशाल्लाह, बहुत अच्छा आपने रिलेट किया इस्तग़फ़ार को तीनों सूरतों के साथ। बस अल्लाह ताला अमल की तौफीक दे और हर तरह की परेशानियों का इलाज इस्तग़फ़ार में अल्लाह ताला मुझे करने वाला बनाए। सिस्टर उस्मा आपका लास्ट कमेंट ले लूँगी इंशाल्लाह, फिर उसके बाद इंशाल्लाह क्लास को एंड करेंगे। सिस्टर उस्मा प्लीज़ आप बात कीजिए। जी सिस्टर उस्मा बात कीजिए। जी सिर्फ अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस सूरत के हवाले से नहीं, लेकिन जो पिछला हमने एक दो दिन पहले जो वो सुना था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक्या, कि उनको किस तरीके से कुएं में डाला गया, उनके भाइयों ने उनके साथ क्या क्या किया, फिर एक मुश्किल के बाद दूसरी मुश्किल, दूसरी के बाद तीसरी मुश्किल, कितनी बड़ी चीजें थी जो उनके साथ होती गई। लेकिन जिस वक्त उनके भाई उनके पास आए और उन्होंने उनसे कहा कि हमें माफ कर दो, और उन्होंने इतने आराम से माफ कर दिया। एक इंसानी जहन के नाते ये बात दिमाग समझ नहीं पाता कि इतना बड़ा दिल, इतना बड़ा वो, कि इतनी आसानी से माफ कर दिया। और हम एक छोटी सी भी बात दिल में रह जाए तो वो चिपक के रह जाती है कि नहीं फलाने मुझे ऐसे कहा था, निकलती नहीं, किसी और की नहीं, सिर्फ अपने हवाले से बात करूंगी कि नहीं निकलती, माफी नहीं कर पाते, भूल ही नहीं पाते। माफ कर भी दें तो बार बार ख्याल आता रहता है कि नहीं फला वक्त में इसने हमसे ऐसे कहा था, फला वक्त में हमने इससे ऐसे कहा था। तो बस सिर्फ ख्याल ये रहे कि अल्लाह के लिए जो माफ करने वाले होते हैं, अल्लाह के रास्ते पे जो चलने वाले होते हैं, वो सिर्फ अल्लाह को अपने सामने रखते हैं। और जब अल्लाह को सामने रखते हैं और अल्लाह के अजर को सामने रखते हैं, तो उनके लिए किसी को माफ करना कोई बड़ी बात नहीं होती। माशाल्लाह बारकल्लाह सच उज़्मा, बहुत अच्छी बात कही वाकई। सुभान अल्लाह, जब आप अल्लाह ताला की ज़ात के लिए मुराद है कि अल्लाह के चेहरे के लिए माफ़ करेंगे, तो आपका माफ़ करना सुभान अल्लाह, फिर आपको एहसास भी नहीं होता कि सामने मेरे सामने वाला आपके बारे में क्या सोचता। मैं मुझे जो चीज़ ने फ़ायदा दिया, तो मैं सोचती हूँ अगर आप चाहते हैं ना कि लाइक आप लोगों को माफ़ कर दें, आप अल्लाह की किताब से जुड़ जाएं, यकीन करिए आपको इतना फ़ायदा होता है कि आपके अंदर की जो ग्रजेस है ना, और आपके अंदर की एक वो होता है ना कि लोग आपस में मामला में, देखिए हम में से हर कोई कहीं ना कहीं फेल होता है ना। अब ऐसे मौके पर जब आपके हाथों में की किताब आती है ना, तो फिर क्या होता है कि आपको ना फिर आप मतलब एक दफा अल्लाह ताला आपका दिल इसकी तरफ लगा दे, तो यकीन करिए जो दुनिया की जो पैटी पैटी इश्यूज है ना, जिसमें हम थोड़ा सा ऑफेंड होकर बाज़ों को अपनी 1.5 इंच की मस्जिद भी बना लेते हैं, रिश्तों को भी काट लेते हैं, तो ऐसे मौके पर मुझे लगता है कि बस ये किताब से जब आपका हकीकी ताल्लुक जुड़ता है, तो वो कभी कभी अगर अल्लाह ना करे धूल आ भी जाएगी ग्रजेस की, लेकिन वो बहुत जल्दी चली जाती है, बहुत जल्दी। लेकिन अगर आपका किताब से ताल्लुक नहीं जुड़ा ना, तो ये ग्रजेस बहुत लॉन्ग टर्म आपके साथ रहती है और आपके अमाल को जाया करती है, क्योंकि कहीं ना कहीं फिर आप उससे इंतकाम लेने पर लगे होते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ करिए कि बस अल्लाह ताला ये जो महीना है ना, ये इस महीने में कुरान मजीद नाजिल हुआ है, अल्लाह ताला मुझे इसके साथ वाकई शौरी तौर पर एक ताल्लुक मेरा डेवलप कर दे, और फिर आप उसकी बरकत को अपनी जिंदगी में सिस्टर महसूस करेंगे। मैं आपको यकीन के साथ कहती हूँ इंशाल्लाह आप खुद देखेंगे कि इसकी बरकत, और उसके बाद आपके दिल कितने हल्के महसूस करेंगे। इल्ला ये कि कभी कभी आपके दिल में अगर ख्याल भी आएगा तो आप फौरन अल्लाह की तरफ रुजू करेंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको ऐसा करने वाला बना दे। वाखरु दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। इंशाल्लाह कल हमारा 20th जुज है, अल्लाह की इज्जत से आप अपने दोस्तों को बुलाइए, खुद भी आइए। अल्लाह ताला मेरे और आपके लिए उस जुज को करना आसान कर दे। अल्लाहुम्मा आमीन। जज़ाकअल्लाह खैर। بارك الله فيك سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته